देश भर में आज फोन पर एक साथ एक आवाज सुनाई देने लगी। स्क्रीन पर हिंदी और अंग्रेजी में एक मैसेज था। सायरन बंद हुआ तो मोबाइल पर मैसेज पढ़कर भी सुनाया गया। इससे कई लोग परेशान हुए तो कई कंफ्यूज भी। हालांकि सरकार ने ये कहा कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये मैसेज राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण यानी कि एनडीएमए ने भेजा था, जो कि इमरजेंसी मोबाइल अलर्ट ट्रायल का हिस्सा है। एनडीएमए ने इमरजेंसी में लोगों तक सूचना पहुंचाने के लिए 2 मई को इस सेल ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का परीक्षण किया है।